क्या आपने कभी ऐसी बारिश देखी है कि आप बारिश के बीच से जा रहे हो और आपके ऊपर एक बूंद नहीं पड़ रही है? तो मैं जा रही हूँ एक्सपीरियंस करने शारजाह। यहाँ पे है रेन रूम और इसकी टिकट भी सिर्फ 25 दिरहम है और यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम मिलता है एंजॉय करने के लिए। तो आप बीच से आपको जाना है और आपके ऊपर एक बूंद नहीं पड़ेगी, बट हाँ स्पीड आपको चींटी की रखनी है। उसके बाद मैं निकल के गई थी पार्क, जो कि बिल्कुल सामने है। वहाँ पे हमने थोड़ा खेला, उसके बाद गए थे हम लोग चाइनीज़ रेस्टोरेंट और वहाँ पे हमने इतनी गर्मी में हमने पिया था सूप और उसके बाद ख़त्म किया था हमने आइसक्रीम पे।